क्या आपको एक रिलायबल फिलर चाहिए जो वेदर रेजिस्टेंट हो और मार्बल के माइक्रो पिन होल्स को फिल कर सके? फास्ट एंड फास्ट बॉक्स 1050 मार्बल के माइक्रो पिन होल्स को फिल करता है जो आंखों से नहीं दिखते लेकिन जल्दी से पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिसे मार्बल अंदर से खोखला हो जाता है और फ्लोर से छूटकर बाहर निकल जाता है। फास्ट एंड फास्ट बॉक्स 1050 अनपिन होल्स को भरकर मार्बल को मजबूत बनाता है, जिससे मार्बल की लाइफ बढ़ जाती है और आपका मार्बल नया जैसा शाइन करता है।